कमीने ये कहीं के देखो ये ले। गाइस, तो आज अरे क्या हो मुझे रहा है? हाथ अरे किसने ये लगा क्या, दिया? ये दीदी तो मार बैठी हम दोनों ने हो, कुछ नहीं भैया को किया, तो पता मैंने ही भी चला नहीं कि मारा यहाँ भाई। तीन लोग हैं। तो दोबारा आखिर किसी ने टच क्या किया तो ऐसे होता है? कैसे कर आगे दूंगा। देखो वीडियो में कितना मजा आने। अरे ये क्या, आपसे सेकंड वाली बाप रे, दीदी ये मार सब दी औरत हो है, भाई चुड़ैल किसने मारा साहब। मुझे? अरे ये मैंने सब कुछ नहीं क्या किया, हो तो रहा फिर है? किसने आखिर किया? ये अब की दोनों बार तो दीदी उसे का रंगे अब क्या हाथों लग रहा है कि पकड़ूंगा। तीसरी दीदी मारेगी क्या? अरे नहीं, यहाँ तो अरे अरे ये क्या तीसरी दीदी मांगी, और ये दोनों दीदी तो भाग गई, यहाँ और तो ये इसके अलावा दीदी तो कोई है भी यहीं की नहीं, इसका यहीं रह मतलब गई यही हो। मुझे चूतिया अब बना रही है। देखो अब की बार अब तो तो इसे ये छोड़ूंगा नहीं। भैया करने क्या वाले? अरे भैया नहीं अरे नहीं मम्मी नहीं नहीं, बचाओ। अरे ये तो भैया